हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज द फोर्थ पार्ट ऑफ स्टीरियोकेमिस्ट्री एंड इन दिस पार्ट वी विल डिस्कस अबाउट द ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। सो व्हाट इज मीन बाय ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स? व्हेन टू मॉलिक्यूल पजेस सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एंड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बट हैविंग डिफरेंट अरेंजमेंट्स ऑफ एटम्स और ग्रुप्स about the double bond in the space are called as the geometrical isomers and the phenomenon is called as the geometrical isomerism. So, इसका मतलब ये होता है कि अगर किसी दो मॉलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है एंड स्ट्रक्चरल फॉर्मूला भी सेम है बट उनकी जो एटम्स की अरेंजमेंट है या फिर ग्रुप ऑफ एटम्स की अरेंजमेंट है अराउंड अ सच टाइप ऑफ कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड अगर डिफरेंट है then these two molecules are called as a geometrical isomers of each other and the phenomenon is called as a geometrical isomerism. Jis tarah se we have a malic acid and fumaric acid, if we consider their molecular formula, so they having a same molecular formula, right? So it consists of same number of carbon, hydrogen and oxygen, but consider the arrangement of this COH group. In malic acid, both COH groups are present on a same side of a double bond. But in a fumaric acid, one COH group is present at upper side of carbon double bond, and the next COH group is present at a lower side of carbon carbon double bond. So we can say that यहाँ पे क्या हो रहा है कि there is a different arrangement of COH group. एक बार वो same side में है and एक बार वो opposite side में है. That's why the malic acid and fumaric acid having same molecular formula and same structural formula, but they having a different arrangement of COH group. That's why they are called as the geometrical isomers of each other, and the phenomenon is called as the geometrical isomerism. सेम अगर हम 1,2 डायब्रोमो इथिन मॉलिक्यूल कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो बोथ ब्रोमीन एटम्स आर प्रेजेंट ऑन अ सेम साइड ऑफ डबल बॉन्ड एंड इन नेक्स्ट मॉलिक्यूल द टू ब्रोमीन एटम आर प्रेजेंट ऑन अ ऑपोजिट साइड ऑफ अ डबल बॉन्ड. दैट्स व्हाई दिस मॉलिक्यूल एंड अगेन दिस मॉलिक्यूल आर कॉल्ड एज अ ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स ऑफ ईच अदर. And again, the phenomenon is called as a geometrical isomerism. तो आपको समझना क्या है कि अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के अराउंड डिफरेंट अरेंजमेंट है देन दीज टू मॉलिक्यूल्स आर कॉल्ड एज अ ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स ऑफ ईच अदर. सो इसको अगर हम कंपेयर करें विथ कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, ऑलवेज क्या होता है, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ इथेन. सो कार्बन एंड कार्बन एंड ईच कार्बन हैविंग अ थ्री हाइड्रोजन्स. So CH3 single bond CH3. So ये है इथेन का स्ट्रक्चर. So as in ethane it is alkane molecule and there is a presence of carbon carbon single bond. ये carbon carbon single bond हमेशा rotation में जाता है कि continuously ये घूमता रहेगा. इसका मतलब क्या होता है कि किसी भी hydrogen की position वहां पे fix नहीं होती. So we can say that the carbon carbon single bond always undergoes into the rotation. But there always occur a restricted rotation about the carbon carbon double bond. तो जिस तरह से carbon carbon single bond घूमता रहता है, carbon carbon double bond कभी भी नहीं घूमेगा. So इसका मतलब ये होता है कि जो groups इस double bond के upper side में है वो वहीं पे रहेंगे, जो group lower side पे है वो वहीं पे रहेंगे. So one geometrical isomer कभी भी उसके another isomer में convert नहीं होगा. सो ऑल ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स आर ऑब्टेन्ड ड्यू टू द रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन अराउंड अ कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड. नाउ वन इंपॉर्टेंट पॉइंट विच इज द सीस ट्रांस नोमेनक्लेचर इन ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, दैट सम ऑफ द आइसोमर्स आर कॉल्ड एज अ सीस आइसोमर एंड सम आइसोमर्स आर कॉल्ड एज अ ट्रांस आइसोमर. तो किसको हम सीस आइसोमर कहते हैं? When two same atom or higher priority group present on a same side of double bond, then it is called as a cis isomer. And when two same atom or higher priority group
present on a different side, then it is called as a trans isomer. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं same atom अगर हम consider करें bromine and another bromine. If the two bromine are present on the same side of carbon carbon double bond, जैसे यहाँ पे है देखो दोनों भी bromine same side पे present है, that's why it is called as a cis isomer. And cis is also referred as a Z. And अगर same atom different side पे है around carbon carbon double bond, then it is called as a trans isomer. Trans को हम E भी कहते हैं, capital E. So this is cis 1,2 dibromoethane and this is trans 1,2 dibromoethane, and both the cis and trans molecules are called as the geometrical isomers of each other. Why? Because they are differ in the arrangement of bromine atom around a carbon-carbon double bond. So again, we can say that the trans isomer never converted into the cis isomer, and vice versa. Means the cis isomer never converted into the trans isomer because ये डबल बॉन्ड कभी भी नहीं घूमेगा. सो कोई चांसेस नहीं है कि मिथिल ग्रुप, ये मिथिल ग्रुप कभी ऊपर जाए या फिर ये ऊपर का मिथिल ग्रुप कभी नीचे आए. नाउ द ईजेड नॉमेनक्लेचर टू डेसिग्नेट ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स, द ईजेड नॉमेनक्लेचर सिस्टम इज यूज. सो हाउ टू provide the EZ nomenclature to a geometrical isomer, क्योंकि मैंने पहले ही बोला है Z को हम cis कहते हैं and E को हम trans कहते हैं. So there are certain rules to provide the EZ nomenclature to a geometrical isomers. वो rules हम one by one देखते हैं. First rule क्या कहता है? Arrange the atoms or group attached to each carbon atom of the double bond in a priority sequence. इट मीन्स दैट हर एक कार्बन, जो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन है, उस कार्बन को जो ग्रुप्स अटैच है उसको आप प्रायोरिटी दो, उसको आप नंबरिंग करो ऑन द बेसिस ऑफ एटॉमिक नंबर, कि जिस एटम का एटॉमिक नंबर ज्यादा है उसको फर्स्ट प्रायोरिटी जाएगी एंड बाद में सेकेंड प्रायोरिटी नेक्स्ट एटम को जाएगी या फिर ग्रुप ऑफ एटम को जाएगी. सो नंबर द हाइएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप विथ वन एंड सेकेंड ग्रुप एज अ टू. जैसे इस मॉलिक्यूल में क्या है, देखो इस कार्बन को अटैच है ब्रोमीन एंड फ्लोरीन एंड नेक्स्ट कार्बन को अटैच है क्लोरीन एंड हाइड्रोजन. सो व्हेन वी कंसीडर दिस कार्बन आउट ऑफ द ब्रोमीन एंड फ्लोरीन, द ब्रोमीन हैविंग हायर एटॉमिक नंबर तो उसको फर्स्ट प्रायोरिटी चली गई और फ्लोरीन को सेकेंड प्रायोरिटी चली गई. एंड जब हम इस कार्बन को कंसिडर करते हैं, वी हैव क्लोरीन एंड हाइड्रोजन, डेफिनेटली क्लोरीन हैविंग अ हायर एटॉमिक नंबर तो उसको गया फर्स्ट नंबर हाईएस्ट प्रायोरिटी एंड हाइड्रोजन को सेकंड प्रायोरिटी. तो हमने क्या कर लिया, हर एक कार्बन को जो भी एटम्स अटैच है ऑन द बेसिस ऑफ एटॉमिक नंबर उसको एक प्रायोरिटी प्रोवाइड कर दी वन एंड टू. नाउ इफ द हाईएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप ऑन ईच कार्बन एटम आर प्रेजेंट ऑन द सेम साइड, देन इट इज डेजिग्नेटेड एज अ जेड, जेड यानी सीज. तो यहाँ पे जेड मीन ज़ूसामाइन, दैट इज टुगेदर, राइट. And if the highest priority group on each carbon atom are present on a different side, then it is designated as a E, which is trans, and E means integer, that is different. So consider two carbon atom. Is carbon ka highest priority group bromine hai, is carbon ka highest priority group chlorine hai, and both highest priority group present on the same side of carbon carbon double bond. That's why this isomer is called as a Z isomer. While the carbon and its highest priority group bromine, next carbon and its highest priority group chlorine, both are present on a opposite side, different side. That's why it is called as a E isomer. E means trans. So simply, आपको करना क्या है? We have to provide the numbering 1 and 2 to the atoms or the group of atom attached to each carbon. And अगर highest priority वाले ग्रुप या फिर एटम सेम साइड में आते हैं तो वो हो गया जेड आइसोमर, एंड अगर वो डिफरेंट साइड में आते हैं देन इट इज कॉल्ड एज अ ट्रांस आइसोमर और ई आइसोमर. देन वी कंसीडर सम एग्जांपल. सो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, अगर हम इस कार्बन को कंसीडर करते हैं, वी हैव मिथिल ग्रुप एंड हाइड्रोजन, डेफिनेटली मिथिल ग्रुप को हाईएस्ट प्रायोरिटी जाएगी यहाँ पे, इसको फर्स्ट नंबर इसको सेकेंड नंबर. एंड फॉर दिस कार्बन एटम वी हैव ब्रोमीन एंड क्लोरीन, डेफिनेटली ब्रोमीन हैविंग हाईएस्ट प्रायोरिटी. तो आप देखो दोनों भी कार्बन के जो हाईएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप है वो अपोजिट साइड में है, डिफरेंट साइड में है, दैट्स व्हाई दिस इज कॉल्ड एज अ ई आइसोमर. व्हाइल
अगर वो हाईएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप सेम साइड में प्रेजेंट हो तो उसको हम क्या कहेंगे, जेड आइसोमर. जेड मीन्स सीस, ई मीन्स ट्रांस. नाउ दिस मॉलिक्यूल, अब यहां पे क्या है, कार्बन, डबल बॉन्ड कार्बन. इस कार्बन को अटैच है CH2CH3 ग्रुप, मीन्स इथिल ग्रुप एंड वन हाइड्रोजन. एंड इस कार्बन को अटैच है अगेन CH2CH3 मीन्स इथिल ग्रुप एंड मिथिल ग्रुप. तो डेफिनेटली इस कार्बन में हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला ग्रुप ये इथिल ग्रुप है, एंड इस कार्बन में हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला ग्रुप ये अगेन इथिल है, और सेकंड ग्रुप ये मिथिल है. सो हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप सेम साइड में प्रेजेंट है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ जेड आइसोमर. एंड वही अगर ग्रुप्स अपोजिट साइड में आ जाए, जैसे इस मॉलिक्यूल में है एक इथिल ग्रुप अपर साइड में है, नेक्स्ट इथिल ग्रुप लोअर साइड में, सो दिस आइसोमर इज कॉल्ड एज अ ई आइसोमर, ट्रांस आइसोमर. यहाँ पे इस मॉलिक्यूल में इस कार्बन में हाईएस्ट प्रायोरिटी जाएगी इस इथिल ग्रुप को, एंड इस कार्बन में हाईएस्ट प्रायोरिटी जाएगी इस मिथिल ग्रुप को. तो हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप अपोजिट साइड में प्रेजेंट है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ ई आइसोमर. व्हाइल इन सेकंड हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला ग्रुप ये इथिल है, एंड इस कार्बन में हाईएस्ट प्रायोरिटी वाला ग्रुप ये मिथिल है, बोथ आर प्रेजेंट ऑन द सेम साइड, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ जेड आइसोमर. तो इस तरह से हम हर एक ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स को नोमेनक्लेचर प्रोवाइड करते हैं, विच इज कॉल्ड एज अ ईजेड नोमेनक्लेचर. तो सिंपली अगर हाईएस्ट प्रायोरिटी वाले ग्रुप सेम साइड में है तो वो जेड आइसोमर, एंड अगर वो डिफरेंट साइड में प्रेजेंट है इट इज कॉल्ड एज अ ई आइसोमर. नाउ देयर आर सेवरल मेथड्स फॉर द स्ट्रक्चर डिटरमिनेशन ऑफ ज्योमेट्रिकल आइसोमर, दैट वेदर द ज्योमेट्रिकल आइसोमर इज द सीस आइसोमर, जेड आइसोमर, और द ट्रांस आइसोमर, दैट इज द ई आइसोमर. सो कौन कौन सी मेथड है, द फर्स्ट वन, द सीस एंड ट्रांस आइसोमर हैव अ डिफरेंट मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट वी कैन आइडेंटिफाई वेदर द आइसोमर इज द सीस वन और द ट्रांस आइसोमर. सो व्हेन वी हैव अ सीस 1,2 डायब्रोमोइथाइलिन and trans 1,2 dibromoethylene both having a different melting point, aur uske basis pe hum identify kar sakte hain ki kaun sa cis hai aur kaun sa trans. Second one, the cis isomer have high dipole moment than the trans isomer always. So agar kisi isomer ki dipole moment ki value zero hai ya fir bahut hi kam hai, then definitely it is called as a trans isomer. एंड किसी आइसोमर की डायपोल मोमेंट की वैल्यू अगर ज्यादा है, पॉजिटिव में है, देन इट इज कॉल्ड एज अ सीस आइसोमर. सो सिंपली ऑन द बेसिस ऑफ डायपोल मोमेंट हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा आइसोमर सीस है और कौन सा ट्रांस है. याद क्या रखना है, अगर जीरो या फिर मिनिमम वैल्यू है तो हो गया ट्रांस आइसोमर, एंड अगर कुछ पॉजिटिव वैल्यू है, ज्यादा वैल्यू है, देन इज कॉल्ड एज अ सीस आइसोमर. बट क्या होता है In case of isomer where one substituent is electron releasing and other is electron withdrawing, the bond moments are fully additive in trans isomer. So the trans isomer has a high dipole moment than the corresponding cis isomer. मतलब जो हमने consider किया था कि जहाँ पे zero या फिर minimum value होती है, तो यहाँ पे same group attach होते हैं. Either both are electron donating or both are electron withdrawing. But अगर एक ग्रुप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है और एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, जैसे इस मॉलिक्यूल में देखो, एक ग्रुप मिथिल ग्रुप इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग व्हिच गिव्स द इलेक्ट्रॉन, एंड नेक्स्ट ग्रुप है क्लोरीन व्हिच इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, जो इलेक्ट्रॉन को खींचता है. ऐसे केस में व्हेन वी हैव अ वन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग एंड वन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ऐसे केस में उल्टा हो जाएगा, दैट द ट्रांस आइसोमर हैविंग हाई डाइपोल मोमेंट देन द सीस आइसोमर. सो व्हेन वी हैव अ सेम ग्रुप, डायपोल मोमेंट सीस की ज्यादा रहेगी, ट्रांस की कम रहेगी. एंड व्हेन वी हैव वन इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग एंड वन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ट्रांस की डायपोल मोमेंट ज्यादा रहेगी एंड सीस की डायपोल मोमेंट वहां पे कम रहेगी. देन नेक्स्ट वन, सोल्युबिलिटी. द सीस आइसोमर हैव ग्रेटर सोल्युबिलिटी देन द ट्रांस आइसोमर हमेशा. सो व्हाई, व्हाई इट हैपेंस दैट it occurs because weaker force of attraction between the molecules of cis isomer, matlab jitne bhi wo cis isomers ki molecule rahenge usme bahut hi ek weaker force of attraction hai, and aisa weaker force
can be easily broken by dielectric constant of solvent. So the force of attraction between the cis molecule and the force of attraction between the trans molecule. So weaker forces kahan pe hai? In case of cis molecule, jo easily removed ho jayenge by the addition of solvent. That's why we say that cis isomer easily soluble ho jayega kisi bhi solvent mein as compared to the trans isomer. Next one, chemical method. On the basis of chemical method, the cis isomer is readily converted into the cyclic compound than the trans isomer. Because cis isomer mein kya hota hai? Jo same group hai wo same side mein present hote hai. So they easily undergoes into the cyclization process to form a one cyclic molecule. बट ट्रांस आइसोमर में ऐसा कभी भी नहीं होगा क्योंकि जो सेम ग्रुप होते हैं वो अपोजिट साइड में होते हैं और उनमें साइक्लाइजेशन होने का कोई भी चांस वहां पे नहीं होता है. सो सीस आइसोमर इज रेडिली कन्वर्टेड इनटू द साइक्लिक कंपाउंड व्हाइल द ट्रांस आइसोमर डज नॉट कन्वर्टेड इनटू द साइक्लिक कंपाउंड. सो दीज आर सेवरल मेथड्स विच आर यूजफुल फॉर द स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन ऑफ ज्योमेट्रिकल आइसोमर. की एक क्या है कि सीस एंड ट्रांस आइसोमर हैविंग डिफरेंट मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट. सेकेंड क्या है, द सीस आइसोमर हैव हाई डाइपोल मोमेंट देन द ट्रांस आइसोमर. बट उल्टा कब होगा, जब एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग यानी एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ऐसे केस में ट्रांस आइसोमर की डाइपोल मोमेंट ज्यादा है एज कम्पेयर टू द सीस आइसोमर. देन सीस आइसोमर हैविंग ग्रेटर सोलिबिलिटी देन द ट्रांस आइसोमर. एंड द लास्ट वन, सीस आइसोमर्स आर रेडिली कन्वर्टेड इनटू साइक्लिक कंपाउंड व्हाइल द ट्रांस आइसोमर डज नॉट कन्वर्टेड इनटू द साइक्लिक